हाइड्रोजन गैस को हम कैसे समझेंगे कि हाइड्रोजन गैस यहाँ पे है। तो बस इतना एक लाइन में हिंदी में समझ जाएगा, पॉप साउंड निकलेगा। ठीक है, कैसा साउंड? पॉप साउंड। इट कैन बी डन बाय पासिंग अ गैस। कहां से? एक गैस पास करते हैं थ्रू अ सोप। ए बेटा सोप है ये, सोप सोल्यूशन एंड देन ब्रिंगिंग अ बर्निंग स्प्लिंटर। हम क्या करते हैं बेटा, जो गैस है उसको हम लोग सोप सोल्यूशन के थ्रू पास करते हैं और एक स्प्लिंटर ले आके वहां पे जब हम आग दिखाते हैं तो देखिए क्या होता है, देन सोप बबल फिल्ड विद द गैस। तो अब क्या होता है, जो सोप बबल है, सोप के बुलबुले हैं, उसमें वो गैस भर जाती है और गैस भर जाती है इफ द गैस बर्न विद द पॉप साउंड। और उसके बाद अगर वो गैस पॉप साउंड पट पट ऐसे करके अगर बर्न होती है देन ये कंफर्म करता है कि ये कौन सी गैस है, हाइड्रोजन गैस है। आप हिंदी में एक लाइन याद रखिए, बर्न विथ पॉप साउंड। बर्न विथ व्हाट? पॉप साउंड।